जब बात लड़की पटाने के हो तो सिर्फ इंसान नहीं बल्कि चिड़िया की भी हालत खराब हो जाती है। दरअसल वेस्टर्न प्रोटिया फीमेल चिड़िया होती है। वो 20 से 25 चिड़िया को रिजेक्ट करने के बाद ही अपने लिए पार्टनर चुनती है। इसीलिए मेल चिड़िया आसपास जगहों को सफाई करता है ताकि फीमेल गंदगी देखकर रिजेक्ट न कर दे। फिर आवाज लगाकर फीमेल को बुलाता है। उसके आने पर सिर झुका के सलाम करते हुए डांस करना शुरू कर देता है। ऊपर बैठी फीमेल बहुत ही ध्यान से डांस को देखती है और मेल के डांस और फिटनेस को देखकर हाँ करती है और हाँ करते ही दोनों को इश्क चालू हो जाता है।